मैं सिविल इंटीरियर अमर प्रजापति, मेरा यूट्यूब चैनल ओम साई इंटरप्राइजेस के नाम से है। आप आपके सामने एक नया वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ। देखिए, ये बाथरूम एंट्री है। ये देखो बाथरूम का साइज 6x8 है। ये देखो, ये एंट्री है। 2 दिन पहले मैंने इसका वॉल टाइल पूरा तोड़ा है। ये मेन खिड़की है, इसको अपन पैक करेंगे। नीचे से अपने को 10 इंच पैक करना है और ऊपर से पीछे से 6 इंच पैक करना है। ये अपना खिड़की विंडो है ना, उसको कैंसिल हो जाएगा। अपना जो सामान शिफ्टिंग कुछ सामान रखने के लिए अपने को पीछे से पैक कर देंगे अपन, और यहाँ पे अपन दूसरा नया विंडो ओपन करेंगे। वहाँ एडजस्ट फैन और जो अपन खिड़की खोलते हैं वो रहेगा। देखो, पूरा बाथरूम तोड़ फोड़ कर दिया है, पूरा बाथरूम। अब इसका नई वॉल टाइल लगेगी। फ्लोरिंग में 2x4 है और वॉल टाइल में भी 2x4 है। ये देखो, मैंने मार्किंग की है। इंजीनियर साहब आए थे, वो बता के गए, प्लान दे के गए। यहाँ पे पहले टप था, उसको भी निकाल दिया है। चलो, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अभी जो टाइल लगने के बाद वीडियो बनाऊंगा, वो वीडियो और ये वीडियो दोनों कनेक्ट करके एक वीडियो बनाऊंगा, वो यूट्यूब पे डालूंगा। ठीक है, चलो दोस्त।